तीन संख्याओं का योग 116 है, दूसरी व तीसरी संख्या का अनुपात 9 और 16 है। मतलब बी और सी का अनुपात 9 और 16 है। पहली और तीसरी संख्या का अनुपात 1 और 4 है। ए और सी का अनुपात 1 और 4 है। तो दूसरी संख्या क्या है? देखिए इसमें सी कॉमन है दोनों जगह, तो दोनों जगह सी देखेंगे तो यहाँ पे 16 है, यहाँ पे 4 है, तो दोनों को बराबर करना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको 4 से गुना कीजिए। अब लिखेंगे ए, तो ए कितना होगा, तो 4। फिर बी कितना है 9 और सी कितना 16। अब देखिए 116 जो है टोटल का वैल्यू है, 9 4 13, ये 29। तो हमें बोला है दूसरी संख्या, तो दूसरी संख्या क्या है 9 है, तो 29 चौका क्या होता है 116, तो 9 चौका कितना होगा 36। यही मेरा क्या हो जाएगा आंसर।